छाया एक छोटी सी बली भारतीय गांव में रहती थी। सुबह होते ही वो अपनी टोकरी लेकर निकलती। कभी सब्जी बेचती, कभी चाय बनाती। गांव वाले प्यार से उसे मेहनती बली कहते थे। दोपहर को वो थककर दरख्त के नीचे बैठती, मुस्कुराकर कहती, मेहनत कभी जाया नहीं जाती। एक दिन बारिश में भी वो काम पर निकली। कपड़े भीग गए, मगर उसने हार न मानी। शाम को जब सूरज निकला तो बच्चे उसके पास आए, इसके हाथ से चाय ली। सबने तालियां बजाएं। छाया की आंखों से खुशी के आंसू बह गए।